तो दोस्तों Realme का एक नया मॉडल नंबर ब्लूटूथ सर्टिफिकेशन पे लिस्ट हो चुका है, जिससे कि इसका बहुत सारा स्पेसिफिकेशन बाहर आ चुका है। जैसे कि दोस्तों इस फोन में आपको मिलने वाला है स्नैपड्रैगन 855 का प्रोसेसर और उसके साथ ही यहाँ पे आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, पॉपअप सेल्फी कैमरा और 64 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा भी मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं इसी फोन के बारे में, क्या कुछ मिलेगा आपको इस फोन में और कब तक और कितने प्राइस में ये फोन इंडियन मार्केट में भी लॉन्च होगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पे आपको मिलेगा ग्लास बैक जो कि ग्लॉसी ग्रेडियंट फिनिशिंग के साथ आएगा और उसके साथ ही यहाँ पे आपको क्वाड रियर कैमरा भी मिल जाता है। और अगर बात करें इसके फ्रंट साइड के बारे में तो यहाँ पे आपको 6.55 इंच का फुल एचडी प्लस फुल व्यू डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि एक सुपर एमोलेड पैनल होगा और उसके साथ ही यहाँ पे आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलने वाला है। और अगर बात करें इसके प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ पे आपको मिल जाता है स्नैपड्रैगन 855 का प्रोसेसर, जो कि हमें Redmi K20 Pro जैसे फ्लैगशिप फोन में मिल चुका है। और उसके साथ ही यहाँ पे आपको मिलेगा एंड्रॉइड पाई का सपोर्ट, जो कि ColorOS 6.1 के सपोर्ट के साथ आने वाला है। और उसके साथ ही यहाँ पे आपको मिल जाता है 3 रैम वेरिएंट 6128GB, 6256GB और 8256GB। और अब बात कर लेते हैं इसके कैमरास के बारे में। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है क्वाड रियर कैमरा, जिसका मेन सेंसर होगा 64 मेगापिक्सल का और यहाँ पे आपको वही सैमसंग GW1 का सेंसर मिल जाता है। और उसके साथ ही 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसिंग सेंसर भी मिल जाता है। और उसके साथ ही अगर बात करें इसकी सेल्फी कैमरा के बारे में तो यहाँ पे आपको सेल्फी के लिए 25 मेगापिक्सल का पॉपअप सेल्फी कैमरा मिल जाता है। तो दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पे आपको कैमरा सेंसर काफी बेहतरीन मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं इसके बैटरी के बारे में। तो यहाँ पे आपको मिलने वाला है 4000 mAh का बैटरी, जो कि VOOC 4.0 के सपोर्ट के साथ आएगा। यानी कि दोस्तों इस फोन में आपको 30 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलने वाला है। और उसके साथ ही यहाँ पे आपको 3.5 mm ऑडियो जैक, टाइप सी पोर्ट और NFC का भी सपोर्ट मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। तो इसका स्टार्टिंग प्राइस यानी कि 6128GB वाला वेरिएंट आपको लगभग 22 से 23 हजार के बीच में मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको 22 से 23 हजार की प्राइसिंग में मिल जाता है स्नैपड्रैगन 855 का प्रोसेसर और उसके साथ ही यहाँ पे आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। तो दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पे आपको 22 से 23 हजार के बीच में काफी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। और उसके साथ ही अगर बात करें इसके लॉन्च डेट के बारे में तो दोस्तों ये फोन अराउंड दिसंबर महीने में लॉन्च होगा। तो दोस्तों यही था Realme X Pro या फिर Realme Snapdragon 855 प्रोसेसर वाला फोन के बारे में कुछ कंफर्मेशन। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।